नहीं नहीं ये इनसिक्योरिटी है कल सीएम साहब ने जब इनोग्रेशन किया आज डीसीएम को लाने की जरूरत नहीं थी वो तो सिर्फ इनसिक्योरिटी की अगर आप करो तो हम भी करेंगे लेकिन जैसे मैंने कल कहा था कि ये टैसला 2022 साल में महाराष्ट्र में आ सकती थी तब मैंने भी टेस्ट ड्राइव करी थी और तब अगर केंद्र सरकार अड़चने नहीं निर्माण करती तो टेस्ला महाराष्ट्र में आ जाती दूसरी बात यह है कि जो टेस्ला वो 25 लाख में मिल सकती है आज 60 लाख में मिल रही है जिम्मेदार कौन है तो ये भी सोचना जरूरी है और एक किसी इंडिविजुअल कार कंपनी के पीछे जाने के सिवा मुझे लगता है ईवी पूरा जो कार कंपोनेंट है उसके पीछे जाना चाहिए लेकिन जी को देखिए ये ये थोड़ा हाउस में ऐसे हंसी मजाक का माहौल होना भी चाहिए नहीं तो कभी कभी आप देखते हो खींचाता बहुत हो जाती है लेकिन मुझे लगता है कि पार्टीज के बियॉन्ड जब आप हाउस में बात करते हो तो ऐसे संवाद होना चाहिए सिर्फ वाद नहीं होना चाहिए अरे बाबा आता बहुत एवड सो भीती को जाती हटे मेरा महत्ति नहीं पत्व है कि वातावरण आनंदाच वातावरण नेह हाउस मेला तो मैं बगल की प्रत्येक वे भांडाला द्वेष घृणा है नको पैके वे अ

और आ, मुझे लगता है उससे इसका कोई झगड़ा ही नहीं है पहली बात तो यही है यह, हमारा विरोध हिंदी की शक्ति को है या तीसरी भाषा की शक्ति को है फिर वो भले फ्रेंच हो या स्पेनिश हो या कोई भी हो वो भी किस स्टैंडर्ड के लिए तो पहली की कक्षा के विद्यार्थियों के लिए आप सोचिए अगर आप पहली कक्षा में होते तो क्या आप तीन भाषा सीख सकते हो नहीं तो बाकी भाषा सबकी तो आती है आज अभी हम कौन से भाषा में बोल रहे हैं मुख्यमंत्री आता काय की सोबत जे खेचून घेऊन गेलेत ते जड झालेत मनात केवल हृदय माला मा इतने तो माला महित नहीं बुढ़ देखिए भाजपा का तो यही खेल होता है कि झगड़ा करवाओ डिवाइड एंड रूल यही तो भाजपा का प्ले बुक है थैंक यू सर थैंक यू थैंक यू थैंक यू सो मच